हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो है GSS बेस के ऊपर। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस बार उन्होंने कुछ न्यू लुक डिज़ाइन किया है, मतलब इसको वाइट कलर किया हुआ है। तो सबसे पहले तो आप मुझे ये कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि आपको ब्लैक कलर का बेस अच्छा लग रहा था कि ये न्यू वाला वाइट टाइगर। उन्होंने वाइट टाइगर इसका नाम रखा है, तो आपको वाइट वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा था या ब्लैक कलर का जो पहले आता था? बिल्कुल कमेंट करें। मुझे तो पर्सनली ब्लैक कलर वाला ही अच्छा लगा। तो दोस्तों, आज के इस छोटे से वीडियो में आपको इसका साउंड टेस्टिंग वीडियो शेयर कर रहा हूँ, जो कि काफ़ी भयानक बज रहा था। सामने रह पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जा रहा था। GSS का 12 बेस यहाँ पर चल रहा था और लाइनर था यहाँ पे 8 पीस। तो काफ़ी बेहतर क्वालिटी सुनने को मिला दोस्तों, इसीलिए मैं आपको ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छा क्वालिटी था। इससे पहले भी मैंने GSS का 8 बेस का सेटअप का वीडियो बनाया था, और जो कि ब्लैक कलर वाला था। और ये अभी का वाइट टाइगर के नाम से लॉन्च हुआ है, जो कि वाइट कलर में आता है। तो इसका भी मैं साउंड टेस्टिंग आपको शेयर करता हूँ। तो लगा लीजिए अपना हेडफोन, ताकि आपको इसका एक्चुअल साउंड क्वालिटी जो है अच्छे से समझ में आ सके। मोबाइल का माइक भी जो है अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रहा था दोस्तों, काफ़ी अच्छा बेस मिल रहा था। तो आइए इसका साउंड टेस्टिंग देखते हैं। लगा लीजिए अपना हेडफोन। तो दोस्तों, ये देखा आपने GSS वाले इस बेस का साउंड टेस्टिंग, जो कि 12 बेस और 8 लाइनर का था। आपको इसका साउंड क्वालिटी कैसा लगा बिल्कुल कमेंट करना। और साथ ही साथ ये भी ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको पहले का मॉडल जो कि ब्लैक कलर में आता था वो अच्छा लगा, कि अभी का जो ये वाइट कलर वाला है ये अच्छा लग रहा है। वैसे मुझे पर्सनली ब्लैक कलर वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा था। आपका क्या राय है बिल्कुल कमेंट करिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं किसी और अच्छे नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।